फिर से मैं एक बार आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो यहाँ पर देखिए RSMSSB LDC की न्यू कट ऑफ क्या है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या है और इसकी टाइपिंग कब होगी, ये हम बात करेंगे। और टाइपिंग से जुड़ी 5 बातें जो आपको जाननी बेहद ज़रूरी हैं। पूरी जानकारी हम देंगे इस वीडियो के अंतर्गत। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, और आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा लें। सबसे पहले बात करेंगे हम कट ऑफ के बारे में, फिर करेंगे हम बात टाइपिंग के बारे में। चलिए बात करते हैं कट ऑफ के बारे में। तो देखिए जनरली के यहाँ पर कट ऑफ एरिया आपके सामने जनरली कट ऑफ के बारे में बात करूँ यहाँ पर। तो देखिए जनरली कट ऑफ यहाँ 225 से लेकर 230 के बीच में रहने वाली है। बात करूँ यहाँ पर मैं ओबीसी कट ऑफ के बारे में, तो देखिए ओबीसी कट ऑफ यहाँ पर 215 से लेकर 220 के बीच में रहने वाली है। बात करूँ यहाँ पर एससी कट ऑफ के बारे में, तो ठीक एससी कट ऑफ यहाँ पर 205 से लेकर 210 के बीच में रहने वाली है। बात करूँ यहाँ पर एसटी कट ऑफ के बारे में, तो देखिए एससी कट ऑफ यहाँ पर 200 रहने वाली है। तो देखिए ये तो हुई कट ऑफ के बारे में बात। अब बात करेंगे यहाँ पर हम टाइपिंग के बारे में कि टाइपिंग कब होने वाली है और आप टाइपिंग कैसे करें। तो टाइपिंग से जुड़ी होगी, देखिए जो जीरो लेवल वाली जो जिन्होंने टाइपिंग कभी नहीं की होगी तो टाइपिंग मास्टर भी डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपको याद रखना होगा कि कीबोर्ड आप पहले उंगलियों को रखना सीखें, इधर से राइट से और लेफ्ट से, कि पहले उंगलियों को रखना, दोनों उंगलियां आनी चाहिए। और कीबोर्ड के आपको टोटल अक्षर याद होनी चाहिए कि कौन सा अक्षर कौन सी लाइन में आ रहा है, ये आपको याद होने बेहद तक ज़रूरी है। जैसे आप टाइपिंग करने जाते हो तो टाइपिंग करने के बाद आपको कोई पैराग्राफ दे दिया जाएगा, इस टाइप से इसमें कोई आपको पैराग्राफ दे दिया जाएगा। मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ कि जैसे कोई एक पैराग्राफ दे दिया गया आपके लिए, तो यहाँ पर जैसे जिसमें कुछ भी लाइन में पूरी लाइन लिखी हुई है इस प्रकार से, तो यहाँ में से 2 है 3 है और कोई इसलिए इंग्लिश में लिख रहा है इसमें, तो जिस टाइप से वो लिखा हुआ है इसी टाइप से आपको लिखना है। अगर वहाँ पर कॉमा है तो कॉमा देना है, कॉमा देना है पूरा, जिस टाइप से वो पूरा लिखा हुआ है इस टाइप से लिखेंगे। ये नहीं कि आपको जो पूरा पैराग्राफ दे दिया गया और उसको आप पूरा लिखने के चक्कर में उसमें गलतियाँ करेंगे, बट आप गलतियाँ ना करें। उस पूरा अगर आप पर लिखा नहीं जा रहा है तो कोई बात नहीं है, जितना आप पे आ रहा है उतना ही करें, लेकिन सही करें, उसमें कोई भी गलती ना करें। तो ये आपको बेसिक जानना जरूरी है कि कोई भी गलती ना हो और अपने माइंड को एकदम फ्रेश होकर बैठें, कोई भी जल्दबाजी ना करें। टाइपिंग करते समय जल्दबाजी करोगे तो आप गलतियाँ करोगे और आपके नंबर कट जाएंगे। आप इसमें प्रकार से पूरा पैराग्राफ था, इसमें से आपने आधा किया लेकिन आपने कोई भी गलती ना की तो आपको नंबर बहुत अच्छे मिलेंगे। लेकिन क्या हुआ, तुमने पूरा पैराग्राफ किया लेकिन उसमें बहुत सारी गलतियाँ की तो इस प्रकार से आपको नंबर नहीं मिलेंगे। तो पैराग्राफ करें लेकिन गलती ना करें, ये आप वैसे ध्यान रखें और माइंड को एकदम फ्रेश करके बैठें। बात करें टाइपिंग के बारे में, टाइपिंग कब होने वाली है। तो देखिए इसकी टाइपिंग हम बात करें तो यानी कि मई के फर्स्ट वीक में इसकी हो जाएगी टाइपिंग। तो मई के फर्स्ट वीक तक इसकी टाइपिंग होने की डेट आ चुकी है, तो इसकी हो जाएगी यानी मई के फर्स्ट वीक तक की। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताएं। थैंक यू।